वीवर्स, मैं हूँ सना लाइफस्टाइल सना। और आज आज रमज़ान का तीसरा दिन है माशाल्लाह। और आज मैंने क्या क्या बनाया है, मैंने बनाया है फ्रूट चाट ऑरेंज। इसमें मैंने 150 ऑरेंज मैंने डाला है, और भी हमने डाले हैं। और हमारी ये खजूर वाली मिल्क शेक कैसे, ये सैलेड हमने काटे हैं, पकोड़े हैं, मिक्स सब्जी चिकन है, और साथ हम हमारे राइस भी बन रहे हैं, वो भी अभी बन रहे हैं, खजूरें हैं माशाल्लाह, इतनी ज़्यादा चीज़ें हैं। और अभी ज़ान का टाइम होने वाला है हमारा, 15 मिनट रह गए ज़ान को, और फिर हम मिलते हैं खाने पे। आपको कैसे कैसी चीज़ें बनी हैं, मिलते हैं फिर हम। अभी हम दुआ करने वाले हैं, ज़ान हो चुकी है हमारी। अभी हम खोलना शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और ये देखें, ये हमारे गरम गरम राइस बन चुके हैं, ज़बरदस्त किस्म के वेजिटेबल वाले हैं ये हमारे व्यूअर्स। अभी हम ये फ्रूट चाट खाने वाले हैं, बहुत ये टेस्टी बना है, बहुत मज़े का, ज़बरदस्त किस्म का। ये मैंने सफाई कर दी है, अफ्तारी भी कर ली है, और कुरान की तिलावत भी कर ली है, और नमाज भी पढ़ ली है। और फिर हम मिलते हैं थोड़ी देर के बाद, 5 मिनट के बाद आती हूँ फिर मैं। व्यूअर्स, आप यहाँ तक हमारा व्लॉग ख़त्म होने वाला है, और छोटी सी हमने ये व्लॉग बनाया है। मैंने थोड़ा सा कुरान मजीद मैंने पढ़ा था, और अभी थोड़ा सा और रहता है, और अभी मैं फिर स्टार्ट करना शुरू होने वाली हूँ। और फिर हम मिलते हैं नई नई रेसिपी के साथ, और आपको मैं बताती जाऊँगी। ईद के भी कपड़े मैं आपको बताऊँगी, थोड़े दिनों के बाद मैं बताऊँगी। मैं ये आई हूँ अपने कपड़े, और फिर मिलते हैं। बहुत प्यारे प्यारे हैं, चूड़ियाँ भी साथ लेकर आई हूँ, अच्छा जूते भी, हर चीज़ लेकर आई हूँ। फिर मिलती हूँ थोड़ी देर के बाद। अल्लाह हाफिज़। लाइफ टाइम आपको इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।